बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका होस्ट नुमान अहमद और आप देख रहे हैं टेक टीवी। हाँ यार, मैं आज भाई को कॉल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम असनाद भाई, कैसे हैं आप? ठीक है? हाँ मैं बिल्कुल ठीक। असनाद भाई, मैंने सुना है स्कूल अगस्त में खुलेंगे। तो इस दफा तो हमने बहुत छुट्टियां गुजारी है, बहुत मजा आ रहा है। सॉरी असनाद भाई, होमवर्क किए या नहीं? अच्छा, थोड़ा सा बाकी है। असनाद में किसी दिन मिले नहीं? जी असनाद भाई। असनाद भाई, मुझे बहुत नींद आ रही है, चलो फिर बाद में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अवैस भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? हाँ मैं बिल्कुल ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह। मत पढ़ो मत पढ़ो मत पढ़ो मत पढ़ो, ये क्या कर रहे हो? ना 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 ना, ये क्या कर रहे हो? अवैस भाई, किसी दिन आए, साथ में बैठ के गेम खेलेंगे। एक मिनट। ये क्या कर रहे हो? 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 चलो अवैस भाई, बाद में बात करते हैं, मुझे बहुत नींद आ रही है। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की सूरत का मैसेज है, जब भी आपको छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया करें, और जब भी आपको जमाई आए अपने मुंह के ऊपर हाथ रख लिया करें। नाज़रीन, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।